बढ़िया शेर भाई, बहुत बढ़िया। चलो अब पिंकी को भी बुला लेता हूँ। पिंकी, ओ पिंकी, जल्दी आ, चल तेरे को मोमोज खिला के लाता हूँ फ्री में। अरे शेर चिंटू, ये शेर कहाँ से ले आया तू? मुझे बहुत डर लगता है शेर से। अरे पिंकी, डर मत, आज हम इस शेर की वजह से ही फ्री में मोमोज खाएंगे। अच्छा फिर तो ठीक है चिंटू। चलो अब बंदर